सो हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बनाया जा रहा है डेकोरेशन प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट आप घर में बहुत आसानी से बना के घर में रख सकते हो। डेकोरेशन के लिए बहुत ही एक अच्छा प्रोजेक्ट है। आई होप ये प्रोजेक्ट आपको अच्छा लगेगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहना। और चैनल में नया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको भी दबा लेना। नाउ लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। Ooh.